दोस्तों नमस्कार। आज मैंने जो है नया गीज़र मंगाया है, तो मैं आज आपको उसकी अनबॉक्सिंग दिखाऊंगी। जैसे कि अब ठंड शुरू हो रहे हैं तो मैंने सोचा एक बड़ा गीज़र और लगा लेती। एक लगा हुआ था इंडियन का, लेकिन अब मैंने बजाज का मंगा लिया। 25 लीटर का गीज़र है और इसकी आपको अनबॉक्सिंग दिखाते हैं। जैसे कि कर रहे हैं अनबॉक्सिंग, देख सकते हैं आप कितने अच्छे तरीके से आया है, एकदम से ठीक से रख के आया है। और ये 25 लीटर इसकी कैपेसिटी है, 4 स्टार रेटिंग है इसकी। और ये लाइट भी बहुत ज़्यादा नहीं लेता है दोस्तों, देख सकते हैं। जैसे कि आप इसकी जो है 2 साल वारंटी है इसकी पूरी हीटिंग एलिमेंट की। अब इसको हम खोल के दिखा रहे हैं आपको कि इसमें क्या क्या है। ये इसमें ये मैं आपको खोल के दिखा रही हूँ कैसा दिखता है। काफी हैवी बना हुआ है, बॉडी देखने में भी एकदम खूबसूरत सा दिख रहा है। फोर स्टार रेटिंग देख सकते हैं आप। ये 0.562 यूनिट लेगा पर आवर। तो जो है पेज पर ये लग जाएगा। वाइट कलर का बहुत ही खूबसूरत सा दिख रहा है, बहुत सुंदर दिख रहा है। 25 लीटर है इसकी कैपेसिटी और एक फैमिली के लिए काफ़ी ज़्यादा। एक बार में हम ऑन कर दें इसको और 10 से 15 मिनट में ये जो है पूरा फुल टैंक हॉट हो जाएगा और 4 लोग आराम से नहा। और ये देखिए लगा के आपको दिखाया जा रहा है। मुझे तो अच्छा लगा। बजाज कंपनी काफ़ी प्रैक्टिकल में जो है बजाज कंपनी बहुत ही बढ़िया है। और आप जो है मुझे कमेंट में करके बताइए कि गीज़र कैसा लगा आपको। और यदि दोस्तों आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो इसको प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। थैंक यू।